भाई साहब ट्री तो कर दिए बंद, बिल्कुल नामो निशान हट गया ट्री का, कहाँ गई ट्री वो। पर बेवकूफ़ क्या बनाया है। अब मुझे ये बताओ, ये ट्री से अलग है क्या? ये जो जा रहा है इसमें ऊपर लेंटर घेर के ये ट्री से अलग बना दी क्या? ये भी तो ट्री है भाई, ट्री के ऊपर छती तो घेर दी है। उसके ऊपर भी छत थी पर वो दूसरे तरीके की थी। इसमें और उसमें ट्री में क्या फर्क होगी भाई? ट्री वालों की अलग ही पहचान थी, वो इतने बदनाम हो चुके थे। बंद होगी ट्री अब तुम्हें कहीं ट्री देखने के लिए नहीं मिलेगी। यहाँ तो नहीं मिल रही थी वो, दिल्ली, नोएडा और गाजियाबाद में। बाकी पता ना कहाँ चलती हैं अब वो।